अर्थ उच्चारन या व्याकरन के अनुसर एक जैसे लगने वाले दो शब्दों में अंतर अपनी हिंदी सुधारें भूल और चू यदि भी कोशों में इन शब्दों के अर्थ मिले जुले और एक जैसे दिये गए हैं अज्ञान, अपराद, अशुद्धी, असावधानता, कपट, कसूर, खता, गल्ती, छल, दगा, दरार, दोश, धोखा, फरेब, या भ्राम पर लखनों के इमाम बड़े में इस सित मशूर इमारत का नाम सिर्फ भूल भूलया है, चूक भूलया या चूक चुकया नहीं इसी प्रकार समाचार पत्रों में आवशकता पढ़ने पर भूल सुधार छपता है, चूक सुधार नहीं सिद्ध है कि ये शब्द एक दूसरे से काफी अलग हैं वर्नर रुप्य पैसे के लेन देन में हिसाब की सफाई की संकेतक और पोशक बहु प्रचलित उकती भूल चूक लेनी देनी में दोनों ही का सार्थक अनिवारे प्रयोग ना किया गया होता गुजराती में भूल हिंदी के समान ही है पर पंजाबी बंगाली असमिया उडिया में ये भूल है प्राकृत में ये भूल था जिसे संस्कृत के धरष्ट चुत से जोड़ा गया है काफी खीच खाच कर जिसका अर्थ होता है उधर चूक के जन्मका श्रे प्राकृत के चुक और संस्कृत के चुत कृत को दिया जाता है बात को याद न रखपाना भूल जाना है मैं भूल गया मुझसे भूल हो गई लक्षी को न पासकना चूक जाना है मैं चूक गया मुझसे चूक हो गई व्यक्ति एक तो भूल इसलिए जाता है कि भूल जाने के कारण उसे लक्ष का सही सही पता नहीं रह जाता दूसरे वो भूल अज्ञान विश करता है क्योंकि कई बार वो ये जानता ही नहीं कि सही क्या है इसके वेप्रीत चूक करने वाले व्यक्ति को अपने लक्ष के बारे में सही सही पता रहता है, वो उसकी प्राप्ति के लिए प्रयाज भी करता है, लेकिन फिर भी चूक हो जाती है, या तो जल्दबाजी के कारण, या धोखे और असावधानी से, निशाना चूक गया, मौक कर सकते हैं, बलकि आधिक सावधान रहने पर वो होती ही नहीं, सुबे का भूला शाम को वापस आ सकता है, स्मृति अज्यानाने पर, लेकिन वक्त का चूका, अवसर हाथ से निकल जाने के कारण, नए सिरे से ही प्रयत्न कर सकता है, मत चूक है चूहान का साफ साफ मतलब है कि अगर चूक गए, तो गए, यदि आपको मालूम नहीं है, या भूल गए हैं कि लोहा गरम हैं और ऐसे में आपने उसे चूलिया, तो ये आपकी भूल होगी, इसके भी पूरी बेटी का नाम पूरी इमानदारी निभाते हुए भूल रखा था और दूसरी बेटी का चू आलेक भाशावीद डॉक्टर रमेश चंद्र महरोत्रा वाचक्स्वार संग्या टंदर अर्परेट्यू.com की प्रस्तुति